क्या आपके बच्चे का नाक बंद रहता है, बार बार सर्दी जुकाम होता है, सांस लेने में दिक्कत आती है, रात को सोते टाइम खराटे बोलते हैं? हेलो, मैं डॉक्टर अंजनी अग्रवाल, एमएस ईएनटी सर्जन एट प्राइम हॉस्पिटल। अगर ये लक्षण आपके बच्चों में होने के साथ साथ शारीरिक और मानसिक विकास देरी से हो रहा है, दांत टेढ़े मेढ़े आ रहे हैं, आवाज़ बदली हुई है, तो ये नाक के पीछे एडिनॉइड होने की वजह से होता है। इस बढ़े हुए एडिनॉइड का इनिशियली मेडिकल मैनेजमेंट के साथ सर्जिकल मैनेजमेंट किया जाता है, जो कि दूरबीन से और डिब्राइडर मशीन से होता है बिना चीर फाड़ के लिए। इसलिए संपर्क करें प्राइम हॉस्पिटल किशनगढ़।